चला उठा सकाळ झाली व्यायाम करायची वेळ झाली आज नागपंचमी आहे नागपंचमीच्या नागोवा लागला डोळायला शुभ मुहूर्त चांगला व्यायाम करायचा आज लवकर उठा चला रामकृष्ण हरी सफर देशे रहती है लाइफ में बहुत सारे स्पीड ब्रेकर आएंगे लेकिन हर स्पीड ब्रेकर नजर अंदाज भी नहीं करना करना है और नजर, नजर अंदाज भी करना है क्योंकि स्पीड ब्रेकर में आपकी जिंदगी की जो गाड़ी है ना इसका ब्रेक और एक्सप्लेटर आपके पास है स्पीड ब्रेकर बड़ा होगा तो वहां पे गाड़ी मार सकती है इसीलिए इसको नजरअंदाज भी नहीं करना है और नजरअंदाज भी करना है स्पीड ब्रेकर जाने के बाद इस स्पीड ब्रेकर को आपको क्या करना है नजरअंदाज करना है बोलना है लेकिन जिस इस वक्त उस स्पीड ब्रेकर पे गाड़ी आती है ना तो पूरा ध्यान हमारा इस स्पीड ब्रेकर पे होना चाहिए

जो कैपेसिटी है ना इस कैपेसिटी के हिसाब से उनको प्रॉब्लम भेजता है मेरी बात समझ में आ रही है परमात्मा सबको प्रॉब्लम भेजता है ऐसे कोई नहीं है जितने भी इस सृष्टि में इस ब्रह्मांड में छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जीव जंतु से ब्रह्मांड बना है सबके पास प्रॉब्लम है हमारे इंसान के पास प्रॉब्लम है ऐसा कुछ नहीं है सबके पास प्रॉब्लम है लेकिन मैं बार बार बोलता हूँ परमात्मा सबको प्रॉब्लम भेजता है लेकिन हर किसी की कैपेसिटी अलग होती है तो उनके उतने हिसाब से ही बेचता है तो कभी ऐसे मानना नहीं है मेरे पास बहुत प्रॉब्लम है मुझे बहुत तकलीफ है नो कि आपके हिसाब से आपके पास है मालूम है इसको मैं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ शायद हमारे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सर है उनके पास इतने सारे प्रॉब्लम है इतने सारे प्रॉब्लम है इधर पाकिस्तान खड़ा है बांग्लादेश खड़ा है बहुत सारे से प्रॉब्लम है यहां पे भी

इस प्रॉब्लम के आप लायक हो सबसे बढ़िया इसीलिए इस हिसाब इस से ही आपको प्रॉब्लम आए चलो तो इस पर फोकस नहीं करना है भगवान को थैंक यू बोलना है कि भगवान मुझे इतना कैपेबल बनो कि हर प्रॉब्लम का मेरे पास सॉल्यूशन होना चाहिए ओके तो आप सही विचार रखोगे तो आपके पास सॉल्यूशन भी रहेगा इसलिए पहले नेगेटिव विचार आज से मन में नहीं आना चाहिए जो भी हो रहा है बढ़िया हो रहा है और जो भी होने वाला है इससे भी बढ़िया होने वाला है तो यही से हम आज की शुरुआत करेंगे क्योंकि जिंदगी दोबारा नहीं है मैं बार बार बोलता हूँ आधी ही अधूरी जिंदगी खत्म हो गई अभी बची कुछ दस बीस साल पच्चीस साल तो ये भी ऐसी जो ना एक मेहमान जैसी जो हो, और लाइफ में आनंदी रहो तो वो एनर्जी ट्रेक के साथ जो

देवा माला खूब प्रॉब्लम दे माला फेस करना की ताकत पे अटिव थिंकिंग तुम्हें दररोज वाला कुछ भी नहीं हो सकता

त्याच्यासाठी आपण जसा ऑनलाईन व्यायाम करतो ना त्याची शुटिंग का राहायच्या काळाला आपल्याला चांगला व्यायाम करावा लागतो म्हणजे करतो माणूस तर मग आपण शुटिंग चांगली मग या निमित्ताने व्यायाम चांगला होतोय ना नक्की ऑनलाइन व्यायाम करता नहीं रमेश इन द मिक्स हाँ क्या होता। अपनी डाइजेस्टिज है तो डायजेस्ट वे वे हाँ का वेरनेस को विचार ओके वयोटर हा व्याम करू शेटी सहज व्यायाम है ऑनलाइन व्यायाम क्या शेवकी ऐसा है ना सोपे क्या बे सुपे हो फक्त आणि थाली उठायच्या टायमाला फक्त आवडतात एकदा उठले का एक्सप्रेस वेळ पुढचा पाय नाईन्टी डिग्री नाना आणू नका नाणे पुढचा पाय नाईन्टी डिग्री सर

घामाल ना काय बारी ना हरी घाम पहिली अंघोळ घामाची ती आपल्या कामाची लक्षात देवा tipo uns

नाही त्यांना माझं चॅलेंजच आहे तर मी जितका व्यायाम करतो ना तितकं तुम्ही पण करा हिंमत असेल तर लावा आपली शरीरात लावू आपण कारण व्यायाम करणं हे रेमत होते आणि तुमच्या वयामध्ये मी तर व्यायामच करत नव्हतो म्हणून मी माझं शरीर इतकं वाढलेलं होतं पण आता मी सावध झालोय आणि बावीस किलो वजन कमी केलं मी आणि ऑनलाईन व्यायाम केले लक्षात ठेवा तर हिंमत असेल तर या माझ्याला दहा मिनटं कमी असेल मी जवळजवळ बारा लोकांना फोन केले त्यापैकी फक्त सात लोक उठलेत आणि पाच लोक उठलेत नाही म्हणजे हा हा म्हणजे काही काहीने फोनच उचललं नाही म्हणजे याच्यासाठी हिंमत लागते व्यायाम करायला सुद्धा हे येणार आहे का वयाचं काम आहे हे जे पाहिजे जातीचे गेल्या काय वळ्याचं काम नाही मित्रांनो हो। खरखर आपल्या शरीरासाठी जर काळजी घ्यायची असेल तर नक्की तुम्हाला काही गोष्टी कॉम्प्रमाइ कॉम्प्रोमाइज़ लगे कॉम्प्रोमा नहीं तुम्हारा उठाव लगे व्यायाम हम करा लगे नहीं व्यायाम किया तुम्हारा फीस वर्ग हो नक्की है पर हाँ मजा स्वतः का अनुभव है क्या उद्यापस नक्की मैं ज्यादा लोकान फोन करना किमेंट मे कि ग्रुप वरी संग वह आम्मी उठाए तैयार आहत आम व्यायाम कर तैयार आई तो मैं नक्की उठा कीची वजूद कमी फोन कर, तो कर तो उठे ओके আজ ব্যাগ খুব চাঙ্গলা চলবে